वीडियो शुरू होने से पहले अपने हेडफोन्स या एयरफोन्स ज़रूर लगा लें। पीटर, ये ऑफिसर विलियम है, तुमसे कुछ पूछताछ करना चाहते हैं। जी ऑफिसर, क्या पूछना चाहते हैं आप? पीटर, क्या तुम्हें पता है सुसाइड एक क्राइम है? जी। फिर भी तुम और तुम्हारे दोस्तों ने ऐसा क्यों किया? सर, ये हमने किया नहीं, हमसे करवाया गया था। करवाया था? किसने फोर्स किया था तुम्हें सुसाइड करने के लिए? वो हमारे हॉस्टल के वार्डन थे ना, मिस्टर जॉनथन। मिस्टर जॉनथन की आत्मा ने हमसे ये सब कराया। पीटर, पीटर, you are a good boy, पीटर। और इस सेट की वजह से तुमको भी मरना पड़ेगा। जब हमें होश आया तो हमने एक दूसरे से पूछा, तू यहाँ कैसे आया? यही मैं तुझसे पूछना चाहता हूँ, तू यहाँ कैसे आया? और हम दोनों को बस एक आवाज़ और सुनाई दी, Now jump, my good boys। वो अपनी वो अपनी मौत का बदला ले रहा है हमसे। वार्डन मिस्टर जॉनथन, उन्होंने तो सुसाइड किया था ना? नहीं, सुसाइड नहीं किया था उन्होंने। अच्छा, फिर क्या हुआ था? दरअसल क्यों बे, ज़्यादा चर्बी चढ़ी है तेरे को? डीन को शिकायत करेगा मेरी? रुक जा, अभी तेरी सारी चर्बी खत्म करता हूँ। क्या हो रहा है उधर? पीटर और तुम दोनों कभी भी नहीं सुधरने वाले ना? मिस्टर जॉनथन, आप बीच में मत आइए, इसका तो मैं वो हाल करूँगा कि सारा हॉस्टल देखेगा। तुम जाते हो या मैं बताऊँ डीन को? बेटा, आज तो तू बच गया, लेकिन देखता हूँ कब तक ये बचाएगा तुझे। ओए पीटर, ले, क्या है ये? तू क्या पागल है? हॉस्टल में ड्रग्स ले आया? अबे, अगर उस वार्डन को पता चल गया तो वो डीन को बता देगा और फिर रस्टिकेट कर देगा वो हम दोनों को। पूरा फ्यूचर बर्बाद हो जाएगा। अबे चुपचाप इसे वापस दे गया। अबे चुप। पता नहीं क्यों डरता है इतना उस वार्डन से। अबे छुपा छुपा छुपा, वार्डन आ रहा है। क्या छुपाया है तुमने पीछे? कुछ नहीं मिस्टर जॉनथन, मुझसे झूठ बोल रहे हो। अपने हाथ आगे लाओ। नहीं नहीं, कुछ भी नहीं है मिस्टर जॉनथन। मैंने कहा ना, हाथ आगे लाओ या मैं डीन को बुलाऊं। तुम्हारा दिमाग खराब है, तुम कॉलेज में ड्रग्स लेके आया है। प्लीज मिस्टर जॉनथन, डीन को मत बताना। नहीं नहीं, बहुत बचाया तुम्हें, लेकिन अब पानी सर से ऊपर जा चुका है, अब और नहीं। मिस्टर जॉनथन, प्लीज ऐसा मत कीजिए। अगर डीन को पता चल गया तो वो हम दोनों को रस्टिकेट कर देगा। तुम हो भी इसी लायक, अगर करता है तो कर दे तुम्हें रस्टिकेट। अरे मिस्टर जॉनथन, प्लीज़ ऐसा मत करना। अगर मेरी माँ को पता चल गया कि मैं रस्टिकेट हो गया हूँ तो वो बेचारी तो ये सुन के ही मर जाएगी। प्लीज़ मिस्टर जॉनथन, हमें एक मौका दीजिए बस। हाँ सर, प्लीज़ सर, हमें एक मौका दीजिए। इस बार तो छोड़ रहा हूँ, लेकिन अगर अगली बार मैंने कभी तुम्हें ऐसा करते देखा तो तुम्हारी एक नहीं सुनूंगा। और ये जहाँ से लाए हो इसे जल्द से जल्द वहीं वापस पहुँचाओ। हमारी जान में जान आई, वरना अगर आज डीन को पता चल जाता तो हमारा रस्टिकेशन तो पक्का ही था। लेकिन कुछ हफ्ते बाद हमारे रूममेट जॉर्ज की मौत हो गई, और जब उसकी मौत का कारण पता लगाया गया तो उसके शरीर में हाई निकोटिन वॉल्यूम मिली।
अबे तुझे समझ नहीं आया था क्या? अबे तू पागल है, तेरी वजह से जॉर्ज की मौत हो गई। अबे चिल्ला क्यों रहा है? दिमाग खराब मत कर, वो मेरी नहीं अपनी गलती की वजह से मरा है। और इतना डरता क्यों है तू उस वार्डन से? अबे मेरा बस चले तो साले को जान से मार दूं। ओपन द डोर, आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा सेथ, ओपन इट। अब क्या करें? तू रुक, तू दरवाजा खोल और जैसा कहता हूँ वैसा कर। जी मिस्टर जॉनसन, वो तुम्हारा दोस्त किधर है सेथ? आज इसे छोड़ूंगा नहीं, इसकी वजह से एक मासूम बच्चे की जान गई है। तो क्या बात कर रहे हैं आप अंदर आइए। छोड़ो मुझे, छोड़ो। अबे इनका गला छोड़, अबे मर जाएंगे ये, छोड़ इन्हें, छोड़। अबे छोड़ इन्हें, अबे सांस नहीं आ रही, मर जाएंगे ये। अबे मरता है तो मरने दे, साले ने वैसे भी जिंदगी खराब करके रखी है मेरी। अबे शायद छोड़ इन्हें, छोड़। ये क्या किया तूने इन्हें भी मार दिया। अब तो हमारा जेल जाना पक्का। अबे घबराता क्यों है, रुक। और रात का सही समय देखकर हमने वार्डन की जेब में एक सुसाइड नोट लिख कर डाला और उसे कॉलेज की छत से नीचे फेंक दिया। और अब ऑफिसर वो हमसे अपनी मौत का बदला लेना चाहता है। मैंने अपनी बात पूरी की ही थी कि ऑफिसर की आंखें काले गहरे गड्ढों में चली गईं और बदलती आवाज के साथ उसने हमसे कहा, तुम दोनों से नहीं, सेथ को तो मैंने मार दिया, सिर्फ तुझे जिंदा छोड़ा था ताकि लोगों को मेरी मौत की सच्चाई पता लग पाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपके पास भी कोई स्टोरी है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे भेज सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में और स्क्रीनशॉट आपको दिख गया होगा। ओके बाय।